अस्सलामुअलैकुम, कैसे हैं आप सब। तो आज मैं आपके लिए बहुत मज़ेदार सी कीमा हांडी या वाइट कीमा या क्रीमी बटर कीमा की रेसिपी लेकर आई हूँ। और ये बहुत यूनिक और मज़ेदार रेसिपी है, बनाने में बहुत आसान है लेकिन दावत के लिए बहुत अहम रेसिपी है। अगर आप देखना चाहते हैं कीमा हांडी की रेसिपी या बटर चिकन की रेसिपी, बटर चिकन कीमा की रेसिपी, तो आप मेरे चैनल महविश अख्तर यूट्यूब पे सर्च कर सकते हैं या दावत रेसिपी सर्च कर सकते हैं, तो आपको मिल जाएगी। शुक्रिया।